एक रंग बरंगा तोता था जो एक छोटे आरामदह दरख्ती घर में बैठा था। ये दरख्ती घर एक दलक्ष गांव की बेकरी के करीब था, जहां से ताज़ा रोटियों की खुशबू आ रही थी। पेड्रो के रोशन पर थे बेकरी के बाहर पेस्ट्री और रोटियां रखी हुई थीं, और तोता बेकरी पर बैठा हुआ था जो बेकरी वाले की आवाज की नकल कर रहा था। बेकरी वाला मिस्टर वल्सन सफेद एप्रन और शेफ की टोपी पहने बेकरी के अंदर था और उलझन में था, क्योंकि पेड्रो कह रहा था गुड मॉर्निंग, और फिर मजीद मजाहिया अंदाज में कहता है, बोलती हुई रोटी चाहिए। करीब में मिसेस जेंकिंस, एक बूढ़ी औरत, टोकरी लिए हैरान खड़ी थी। तोता एक शाख पर बैठा हुआ और वो किसान को देख रहा था जो कि ऊपर है था, जो एक मजबूत आदमी था और अवराल और तनकों की टोपी पहने हुए था, और उसने इंडों की टोकरी उठाई हुई थी। पेड्रो मुर्गे की आवाज की नकल कर रहा था, लेकिन साथ ही कहता है, अब मैं पग हूँ, वैंक वैंक। किसान जो हैरान होकर इधर उधर देख रहा था और इंडों की टोकरी गरने वाली थी, एक चौक दिखा जहां मीर, एक बावकार आदमी, सोट और टोपी पहने, एक नए फवारे के बारे में तकरीर कर रहा था। पेड्रो करीब के दरख्त पर बैठा हुआ था और शरारत से पानी के छींटे मारने की आवाज की निकाल रहा था। मीर उलझन में था और ऊपर से पेड्रो की आवाज आ रही थी, मैं उस फव्वारे को मेंढकों से भरा करार देता हूँ। गाँव वाले हंस रहे थे और मीर अपनी संजीदगी बरकरार रखने की कोशिश कर रहा था। बाजार में हुजूम के ऊपर परवाज करते हुए तोता दिखा, उसके पर पूरी तरह खुले थे और वो हंस रहा था, जबकि नीचे गांव वाले कहकाए लगा रहे थे और उसकी तरफ इशारा कर रहे थे। गांव का चौक जिंदगी से भरपूर था, रंगीन इमारतें, बाजार की दुकानें और नया फव्वारा बस मंजर में मौजूद था। पेड्रो की आंखें शरारत से चमक रही थी, क्योंकि वो इस अफरातफरी से लुत्फ अंदोज हो रहा था। फिर पेड्रो अपने दरख्ती घर में आराम करते हुए दिखाई दिया, जिसके उर्द गिर्द चमकदार ज़ेवरात और चीजें थीं जो गांव वालों ने उसके लिए रखी थी। वो एक शाख पर बैठा था और उसके उर्द गिर्द रह सके और ज़ेवरात और छोटे आईने का मजमुआ था, और वो एक दिन की शरारतों के बाद मुतमईन और फख्र महसूस कर रहा था। उसका दरख्ती घर गांव के ब्राह्मण मंजर को देख रहा